तहे दिल से इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो करते हैं शुरुआत। क्या आपको पता है रेलवे ट्रैक पर लोगों के द्वारा इतनी गंदगी फैलाए जाने पर भी ये इतने साफ क्यों होते हैं? तो बेसिकली होता ऐसा है कि रेलवे के द्वारा इन सब सफाई की जिम्मेदारी उस जोन के सुपरवाइजर को दे दी जाती है और सुपरवाइजर एक छोटी सी तनख्वाह पर इन लोगों को कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रख लेते हैं और इनका काम होता है इस तरह के कामों को करना। तो चलिए इनसे पूछते हैं कि क्या काम है इनका और ये कितने सालों से ये काम कर रहे हैं, इसके लिए इन्हें कितना सैलरी दिया जाता है और कौन ये सैलरी इन्हें देता है और क्या इनका इतने सैलरी में काम चल जाता है और ये कितनी देर तक काम करते हैं। कितना देर इनका वर्क टाइम होता है। इसके लिए कितना पेमेंट मिलता है ये काम करने के लिए? 6,000। 6,000। तो सरकार देती है आपको ये सब? नहीं, तो सुपरवाइजर है बरनपुर। तो आप लोग गवर्नमेंट में नहीं करते हैं ना? नहीं। तो आप लोग कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे हैं? हाँ। कितने साल से ये काम कर रहे हैं आप? 4 साल। 4 साल से। तो आप लोग का 6,000 में काम हो जाता है, घर परिवार चल जाता है? ज़्यादा देता नहीं, पहले तो 4,500 जाते था। पहले कितना दिया जाता था? 4,500 तो ये कब से आपका बढ़ा दिया गया? बढ़ा दिया, 2 महीना हुआ। वो 2 महीना है। पहले 4,500 ही दिया जाता था? हाँ। अच्छा, तो आप लोग कितना टाइम लगता है ये सब करने में? आप लोग को पूरा दिन कितने देर काम करते हैं आप लोग? 8 बजे से 4 बजे तक। 8 बजे से 4 बजे तक। हाँ। और सिर्फ 6,000 आप लोग को दिया जाता है? हाँ। ओ, ठीक है। और भी इसके अलावा भी आप कुछ काम करते हैं? नहीं, अलावा कुछ काम बस यही काम करते हैं? ये सबको कचरा को आप लोग क्या करते हैं फिर? नहीं, फेंक के जला देता है। और यहीं पे फिर आप लोग इसको जला देते हैं? हाँ। ये सब काम आप ही लोग का है, जलाना वलाना हाँ। सब कुछ? हाँ, सब कुछ। एक तस्वीर यह भी थी हमारे अतुल्य भारत की। एक तरफ लोग ऐसी जिंदगी जी रहे हैं और दूसरी तरफ अब समझ सकते हैं। लोग से निवेदन है कि रेलवे ट्रैक पर ही क्यों कहीं पर भी गंदगी ना फैलाएं और एक जिम्मेदार नागरिक बने। आपकी एक ये पहल इन लोगों के कामों को थोड़ा आसान जरूर कर देगी।